वाहियात रोड having our chapel in our hand. हाथ में है, हमारे हाथ में है। He is also हमारे हाथ doing में the मोबाइल same. है, Yeah, he is also doing the same. मोबाइल है अपने हाथ में। हाँ एक हाथ पीछे भी. I'm saying. हाँ. Just a bit. Yeah. ये देखो। And you can see his leg. हाँ कुछ दिख ना रहा कुछ तो मैंने थोड़ा सा वो पैंट क्या कहते हैं उसको ऊपर कर लो काला भाई. मैंने तो कुछ ना दिख रहा। Yeah, now it's visible. है चप्पल मेरे हाथ में है ये रोड Yeah, क्या करें क्या करना So why you are not acting early? जो भी है आइए बैकवर्ड तो चलिए. हाँ काफी ऊपर बसती है. बाद में कुछ भी तुम्हारा ससुराल है. All right, you know, because of these dirty, muddy roads. अंग्रेजी मत सीधा आगे बढ़ो चलो यहाँ से ये बालू कहाँ से लेके आए भाई? कौन सी बालू की घोड़ा कहाँ से? So all right, we are moving right now on a bike which is I guess 10 साल पुराना और 12 साल पुराना और फ्यूल जो है मतलब बहुत गंदा वाला पीता है बट स्टिल वी आर ड्राइविंग इट बिकॉज कुछ है नहीं दूसरा अपने पास बाइक है ना. और ससुर भी ऐसा है कि बाइक दान में देना. शादी नहीं हुई मेरी, ससुर कहाँ है? ससुर ही नहीं है. क्या करें यार, कोई लड़की वड़की ढूंढ सकते हो मेरे लिए तो ढूंढा हुआ समझ के लिए. तो प्लीज़ फाइंड इट एंड क्या कॉल करो फिर. इस नंबर पर संपर्क करें. क्योंकि नंबर देंगे नहीं, ठीक है नंबर देंगे नहीं बट संपर्क करने की कोशिश करें और नहीं पता है तो फिर नंबर ही नहीं मिलेगा. हमको खाली फोन कर देना. और देखो हमारे साथ भाई क्या कितना है तेरे पास बाइक का? 40 I guess 40 45 40 so that is what I like to drive. Now we are in the overbridge. It's road bridge. It's a bridge. No, it's not overbridge or Road bridge है, road bridge है. क्या मस्त है वे.